किसकी रोने की आवाज आती थी उस हवेली से? कौन थी वो और क्या था सच? उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा गांव रतनपुर की कहानी। साल 2021। रतनपुर गांव दिन में जितना शांत और खूबसूरत लगता था, रात होते ही उतना ही डरावना हो जाता था। गांव के बाहर खेतों के पार एक पुरानी टूटी फूटी हवेली खड़ी थी। लोग उसे रोने वाली हवेली कहते थे, क्योंकि हर रात 12 बजे के बाद वहां से एक औरत के रोने की आवाज आती थी। मैं, विक्रम, अपने दोस्त अमन के साथ उस गांव में एक शादी में गया था। शाम को जब हम गांव में घूम रहे थे, तो मैंने उस हवेली को देखा। मैंने पूछा, ये हवेली किसकी है? अमन अचानक चुप हो गया। पास खड़े एक बुजुर्ग ने धीरे से कहा, बेटा, उस तरफ मत जाना, वहां इंसान नहीं, कुछ और रहता है। रात को जब हम खाना खा रहे थे, तभी दूर से बहुत धीमी रोने की आवाज आई। ओ, आ, ओ। मेरे हाथ से रोटी छूट गई। मैंने पूछा, ये आवाज? अमन ने डरते हुए कहा, वो हवेली। गांव के लोग बताते थे, करीब 25 साल पहले उस हवेली में एक अमीर जमींदार रहता था। उसकी एक बेटी थी, राधा, बहुत खूबसूरत लेकिन बहुत अकेली, क्योंकि उसके पिता उसे हवेली से बाहर नहीं जाने देते थे। राधा को गांव के एक लड़के से प्यार हो गया था। दोनों छुप छुप कर मिलते थे, लेकिन एक दिन जमींदार को ये बात पता चल गई। उसने गुस्से में आकर उस लड़के को गांव के सामने ही मरवा दिया। राधा ये सब सह नहीं पाई। उस रात वो हवेली के सबसे ऊंचे कमरे में गई और खुद को खत्म कर लिया। उस दिन के बाद हर रात ठीक 12 बजे उस हवेली से एक लड़की के रोने की आवाज आने लगी। मैंने ये सब सुना तो मेरे अंदर डर के साथ साथ एक अजीब सी क्यूरियोसिटी भी जाग गई। मैंने अमन से कहा, चल आज रात चलते हैं हवेली में। अमन बोला, पागल है क्या? लोग वहां से जिंदा वापस नहीं आते। लेकिन मैं नहीं माना। रात के 11:45 हम दोनों टॉर्च लेकर चुपके से हवेली की तरफ निकल पड़े। चारों तरफ सन्नाटा था। हवा ठंडी थी और पेड़ों की आवाज जैसे कोई फुसफुसा रहा हो। जैसे ही हम हवेली के पास पहुंचे, अचानक वो रोने की आवाज साफ सुनाई देने लगी। ओ, मुझे जाने दो। ओ। मेरे शरीर में सिहरन दौड़ गई। हवेली का दरवाजा आधा खुला था। हम धीरे धीरे अंदर गए। अंदर सब कुछ टूटा हुआ था। दीवारों पर काले निशान, जाले और अजीब सी बदबू। अचानक हमारी टॉर्च खुद ब खुद बंद हो गई। पूरा अंधेरा। और तभी हमारे पीछे से आवाज आई, तुम क्यों आए हो यहां? हम दोनों जम गए। धीरे धीरे पीछे मुड़े, लेकिन वहां कोई नहीं था। फिर ऊपर से आवाज आई, मुझे छोड़ दो। हमने सीढ़ियों की तरफ देखा। एक सफेद साया धीरे धीरे नीचे उतर रहा था। वो एक लड़की थी। सफेद कपड़े, बाल बिखरे हुए, चेहरा आधा छुपा हुआ और उसकी आंखों से खून बह रहा था। अमन जोर से चिल्लाया, भाग! लेकिन मेरे पैर जैसे जमीन से चिपक गए थे। वो लड़की मेरे पास आ गई, धीरे से बोली, क्या तुम उसे वापस ला सकते हो? मैं डर के मारे कुछ बोल नहीं पाया। उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। उसका हाथ बर्फ से भी ज्यादा ठंडा था। अचानक मेरे दिमाग में कुछ तस्वीरें आने लगी। वो लड़का, उसकी हत्या, राधा का रोना। मैं जोर से चिल्लाया और जैसे ही मैंने हाथ छुड़ाया, सब कुछ गायब हो गया। अमन ने मुझे खींचा और हम दोनों भागते हुए हवेली से बाहर निकल आए। अगले दिन हमने गांव छोड़ दिया, लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं हुई। जब मैं अपने घर पहुंचा तो रात को 12 बजे मुझे वही रोने की आवाज सुनाई दी। ओ, मुझे अकेला मत छोड़ो। मैंने डरते हुए पीछे देखा। मेरे कमरे के कोने में वही लड़की खड़ी थी। उसने धीरे से कहा,
तुम मुझे छोड़कर क्यों आ गए? उस दिन के बाद हर रात वो मेरे पास आती है, रोती है और सिर्फ एक बात कहती है, मुझे न्याय चाहिए। कहानी खत्म, या शायद नहीं, क्योंकि अगर तुम कभी किसी गांव में जाओ और रात को किसी हवेली से रोने की आवाज आए, तो कभी भी उस आवाज का पीछा मत करना, क्योंकि हो सकता है वो अगला इंसान तुम ही हो।